हेलो दोस्तों, आज खाने जा रहा हूँ देसी चिकन लेग पीस गर्मा गर्म बढ़िया तरह से बना। और ये बेम्बू के साथ पामकिन सुमरई मिक्स करके बनाया। शुरू करते, गर्मा गर्म है। दुआ निकल रहा है। सुपर देसी चिकन ना, खाने का मज़ा ही अलग। गर्मा गर्म ना, नहीं खा पा रहे। ये मुर्गी का ठेंग है। बहुत स्पाइसिस हो गया, मतलब मिर्ची ज़्यादा हो गया। मिर्ची त्रिपुरा कॉकबाय मोसोयोका। लास्ट ये पूरा फिनिश। ये हड्डियाँ है, देसी का ना हड्डियाँ ज़्यादा होता है, तो ये खाने का बहुत टाइम लगता है। लेकिन मैं इसको ऑफलाइन में खाएगा दोस्तों, नेक्स्ट टाइम में अगर आप लोग कमेंट करें तो दिखाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो का एंड में एक ही बात बताना चाहता हूँ, वीडियो को एक लाइक
और यूट्यूब को एक सब्सक्राइब करके रखो। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलेंगे।